हेलो एवरीवन, मैं सबीना यास्मीन आ गई हूँ आज का रेसिपी लेके। तो आज का रेसिपी है कैपुचिनो। तो चलिए शुरू करते हैं। कैपुचिनो बनाने के लिए हम लोग सबसे पहले शुगर ऐड करेंगे। थ्री टेबलस्पून शुगर, 3 टेबलस्पून कॉफ़ी पाउडर, 4 टेबलस्पून वाटर, पानी ऐड करेंगे। अब इसको हम लोग अच्छे से मिक्स करेंगे। आप लोग चम्मच से भी इसको मिक्स कर सकते हैं, लेकिन उससे थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। इसको इलेक्ट्रिक ब्लेंडर से भी ब्लेंड कर सकते हैं, या फिर ऐसे हैंड ब्लेंडर से भी इसको ब्लेंड कर सकते हैं। हम लोग इलेक्ट्रिक ब्लेंडर से इधर ब्लेंड करेंगे। चलाते जाएंगे। देखिए थोड़ा थोड़ा क्रीम की तरह हो रहा है, और थोड़ा इसको चलाएंगे। क्रीम हमारा बनके एकदम रेडी हो गया है। देखिए ऐसे ही बनना चाहिए। अब एक कॉफ़ी मग लेंगे, इसमें क्रीम रखेंगे, 2 टेबलस्पून रखेंगे क्रीम। अब इसमें मिल्क ऐड करेंगे। अब इसमें और थोड़ा ऊपर से क्रीम ऐड करेंगे। अब इसमें थोड़ा सा कॉफ़ी पाउडर ऊपर से ऐसे स्प्रिंकल कर देंगे। कोकोआ पाउडर भी आप लोग कर सकते हैं, मेरे पास नहीं था इसलिए आज कॉफ़ी पाउडर कर रहे हैं। तो कैपुचिनो बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। लाइक शेयर करना मत भूलिए। अगर नया है मेरे चैनल में तो सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।